नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टीसी टेलर चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे, अगर आपकी मशीन में के पहिए में ऐसे ऐसे करके जब आप करते हैं तो एक कट कट की आवाज़ आती है और प्ले है आपके पहिए में, तो आप किस तरीके से सही कर रहे हैं इसको। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही ईजी। क्या होता है, पहिए में जब प्ले होती है तो कट कट की एक आवाज़ आती है तो बहुत बुरी लगती है वो। तो ऐसे ऐसे करके जब आप करेंगे तो देखिए पहिया आपका इधर उधर हल्का हल्का होता है। तो अगर ये कमी है तो बहुत ही आसान तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, इसमें मैं आपको बताता हूँ कैसे सही करना है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक जरूर करें, और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो देखिए करना क्या है आपको, वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है। सबसे पहले आपको बेल्ट ही उतार देनी है, और जो है आपको ये जो है इधर से मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर से इस तरीके से कील लगाना है आपको। यहाँ पर अगर पेंच हो यहाँ पर तो आपको पेंच खोल लेना है, अगर पेंच नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको यहाँ पर कील लगाना है और इसको पहिए के मतलब चक्के को खोल लेना है। जैसे कि हमने ये खोल लिया, ये हमारा निकलेगा सिस्टम सब कुछ, तो इसको निकाल देते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये पहिया अपना निकाल लेंगे। अगर आपका ऐसे पहिया ना निकले तो आप हल्का हल्का इसको ठोक सकते हैं इधर से। तो यहाँ पर देखिए हम मारेंगे चोट। देखिए मेरे पास छोटी वाली हथौड़ी है, तो आप चाहें तो बड़ी भी ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। बहुत कस कस के नहीं मारना है, बस अपने आप हल्का हल्का मारते रहें और उसको घुमाते रहें, अपने आप ही निकल जाएगा। तो देखिए हमने ये पहिया निकाल दिया है ना। अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर होती है प्ले, ये देखिए आवाज़ आ रही है। इसमें कम है क्योंकि हमने इसकी प्ले निकाल दी थी पहले ही, और आपकी मशीन होगी तो उसमें ज़्यादा भी हो सकती है कम भी हो सकती है। तो इसमें करना क्या होता है तो देखिए वो मैं आपको बताता हूँ। अब इधर का आपको ये चीज़ खोलना होगी, मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए इसको अब हम खोल लेते हैं। ये हमने खोल लिया है ना इस तरीके से। अब देखिए ये जो है, ये देखिए इसमें लट्टू फिट है। कहने का मतलब ये जो रॉड गई हुई है उधर से पहिए से, ये यहाँ पर अटैच हुई आके, है ना। तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमने गोल वाला पेच कर लिया है। आप चाहें तो वैसा भी ले सकते हैं, ऐसा मतलब कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जो इच्छा है वो आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से हमको इसके यहाँ पर लगाना है, और इधर से आपको कस के दबाना है उधर के लिए। कि क्या होता है, जब हम उधर से पहिए को ठोकेंगे, मतलब उसको, ये बुश है, इसको जब ठोकेंगे तो इधर के लिए इस पर चोट आएगी। तो इधर से रोकने के लिए जो है हम इसको दबाते हैं। तो इधर से आपको ये चीज़ कस के दबा लेना है, यहाँ पर किसी को पकड़ा देना है ना। ये पकड़ा दिया। अब मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए उसके बाद क्या करना है, उसके बाद जो है आपको इस तरीके से कोई चीज़ ले लेनी है जिससे जो है यहाँ पर आप लगा सकें। क्या है, अगर आप डायरेक्ट इस पर मार देंगे चोट, है ना, अगर इस पर डायरेक्ट आप मारेंगे तो क्या, तो देखिए क्या होगा कि अगर इस पर डायरेक्ट आप चोट मार देंगे हथौड़ी से तो इसकी जो चूड़ियाँ हैं अंदर की वो ख़राब हो सकती हैं, और फिर आपका ये जो लगाएंगे, ये जो चीज़ लगाएंगे तो वो नहीं लगेगा सही से, या फिर नहीं भी लग सकता है चूड़ियाँ ख़राब होने की वजह से। तो आपको क्या करना है, इतनी चौड़ी कोई चीज़ ले लेनी है, जैसे कि हमने ये यहाँ पर छेनी ले ली, मतलब कुछ भी ले लें आप, और यहाँ पर लगा देना है। और उधर साइड से हम जो है यहाँ पर पेंचकर लगाएंगे। तो देखिए इधर साइड से हमने पेंचकर लगा लिए कस के, है ना। मतलब किसी को आपको पकड़ा देना है, अभी मैं पकड़ाऊँगा। तो इधर साइड से, और इधर साइड से आपको चोट मारना है हथौड़ी से। तो कैसे मारना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर फिर आपको लगाना है बिल्कुल बराबर से, और यहाँ पर ऐसे करके मारना है। फिर आपको ऐसे करके देख लेना है आपकी कम हुई नहीं। अगर कम हो गई तो ठीक है, नहीं कम हुई है मतलब थोड़ी एक बार मारेंगे तो क्या है, हल्की से इधर खसकेगी। अगर आपकी ज़्यादा है तो आपको थोड़ा सा 2-3 बार मारना होगा। तो देखिए दोस्तों पकड़ा लिया, अब हम मारते हैं इस पर। 3 बार हमने ऐसे करके कस के मारा है।
तो देखिए अगर आपकी ज़्यादा कस के लग जाए और आपकी प्ले इसमें मतलब ये ज़्यादा इधर के लिए हो जाए तो आपको इसको फ्री भी कर सकते हैं। तो कैसे करना है अब देखेंगे। तो देखिए इधर से हमने मारा है, इधर से आपको मार देना है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, जैसा कि मान लीजिए इधर से आपने मारी, ठीक है ना, और कस के ज़्यादा इधर हो गया तो आपकी मशीन जाम ऐसी ही चलेगी। तो देखिए अगर आपने मान लीजिए इधर से ऐसा करके हमने कस के मार दी, अभी मारी थी, तो ये मशीन जाम हो गई, ठीक है ना। मान लीजिए ज़्यादा इधर हो गई तो इसकी प्ले तो ख़त्म हो गई, और लेकिन ये बहुत ज़्यादा, अब ये आपस में बुश और ये जो है ये दोनों चीज़ें चिपक जाएंगी आपस में, तो ये टाइट हो जाएगी बहुत ज़्यादा। तो अगर ऐसा ही चीज़ हो जाती है तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको इधर से पेंच कर लगाना है, जैसा कि ये हमने वहीं पर आपको पेंच कर लगाना है जहाँ पर पकड़ाया था, वहीं पर बीचों बीच में लगाने के बाद और इधर से मार देना है कस के। तो राड जो है वो थोड़ी सी फिर इधर से इधर के लिए खसक जाएगी और ये आपकी फ्री हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको सही करना है। तो समझ में आ गया ना। उसके बाद फिर आपको कुछ नहीं करना, ये टापा तो आपको ऐसे ही लगा देना है इधर से। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस आपकी सही हो गई मशीन। और भारी अगर कहीं से हो जाती है तो उसके ऊपर भी मैं जल्दी वीडियो बनाऊंगा। अगर कहीं से जाम हो जाती है, भारी चीज़ अलग होती है, भारी जब होती है तो धागा फंस जाता है, और जाम जब होती है मशीन जब कहीं से प्रॉब्लम होती है। तो देखिए इधर से हमने टाइट कर दिया, अब हमको ये लगा देना है पहिया। तो अब हम पहिया इसको फिट कर देते हैं। अब देखिए हमने पहिया ऐसा करके फिट करा, और आपको हल्के हल्के इसको घुमाते रहना है, इस पे चोट मारते रहना है। तो ये देखिए घुमा घुमा के चोट मारना है ताकि पूरा पहिया आपका एक ही बार में बराबर से फिट हो। ऐसा नहीं है फिर टेढ़ा बेढ़ा हो जाएगा एक ही जगह पर आप मारेंगे तो। और किसी का पहिया ढीला होता है तो वो डायरेक्ट ही चला जाता है, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। ये हमारी मशीन फिट हो गई। उसके बाद आपको क्या करना है, ये लगाना है। अब देखिए ये ऐसे नहीं लगता है तो आपको क्या करना होता है, इसके लिए ये मैं पहले भी बता चुका हूँ और अब भी बता रहा हूँ। इसके लिए आपको ऐसे करके मशीन को उठाना होता है ऐसे करके। तो देखिए आपको ऐसे करके मशीन रखना पकड़ना होती है, उसके बाद ही फिर हम ये लॉक लगाते हैं, वरना ये निकल जाते हैं। तो देखिए ये जो लॉक है एक तरफ उभरा हुआ है ऊपर के लिए, कहने का मतलब ये, और एक तरफ है गड्ढा टाइप के, मतलब नीचे के लिए दबे हुए। तो जो नीचे के लिए दबे हुए हैं ये हिस्सा हमको ऊपर रखना है। और जब आप रखेंगे उसके बाद जो है ऐसा करके देख लेना है ये लॉक लग गए नहीं लगे। ये लग गए हैं कहने का मतलब, लगा देना है ऐसे करके, और ये हम टाइट कर देंगे। तो ये देखिए लग गया, अब हम इसको टाइट कर देते हैं। तो देखिए हमको ऐसा करके रखना है और इसको टाइट कर देना है। तो ये हमारा पहिया मतलब सही हो गया बिल्कुल ही। अब हमारी ये प्ले नहीं होगी। तो इस तरीके से आपको प्ले निकालनी है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।